सस्ते कार वॉशर की लाट आ गई जी सर। जी आप चेक कर सकते हैं हमारे पास मौजूद है जी वाटसन ब्रांड का कॉर्डलेस कार वॉशर। सर मैंने जब इस प्रोडक्ट को देखा तो इसके अंदर मौजूद तमाम तरह एक्सेसरीज को देखते हुए मैं भी परेशान हो गया कि ये मशीनें इतनी सस्ती कैसे हो सकती है मेरे भाई। सर प्रेशर भी बड़ा बेहतरीन है, आउटस्टैंडिंग क्वालिटी की प्रोडक्ट है और सबसे बड़ी बात है कि ये बाल्टी से पानी भी उठाती है, यानी कि इसको किसी टैप वगैरह के साथ लगाने की जरूरत नहीं है। डायरेक्टली अगर आप इसका पाइप बाल्टी में भी डिप कर देंगे तो ये ऑटोमेटिकली प्रेशर बनाना शुरू कर देगा। सर इसको चला के चेक करते हैं और देखते हैं कि इसका प्रेशर कितना है। सर प्रेशर तो माशाल्लाह बड़ी बेहतरीन है, यानी कि अगर आपने अपनी सोलर प्लेट्स को वॉश करना है या आपने अपनी बाइक वगैरह गाड़ी को वॉश करना है तो ये मशीन बड़ी बेहतरीन है। दो अदर नोजल्स हैं इसके अंदर, प्रेशर वाली और शावर वाली। तो दोनों नोजल के साथ हमने इसके प्रेशर को टेस्ट किया है। माशाल्लाह आउटस्टैंडिंग प्रोडक्ट है और प्रेशर भी बड़ा लाजवाब है। तमाम तर दोस्त भाइयों के लिए तोहफा है जो कम पैसों में अच्छी चीज खरीदना चाहते हैं। जी सर जी, एक दफा फिर बताता चलूं, इसकी कीमत इंतहाई कम है और इसके अंदर शैम्पू बोतल भी मौजूद है, फोमिंग बोतल भी मौजूद है, यानी कि आप इसके साथ अपनी गाड़ी या बाइक या सोलर के ऊपर शैम्पू अप्लाई करना चाहते हैं तो सर उसके लिए भी फोमिंग कैनन इसके अंदर मौजूद है, यानी कि आपने कोई भी चीज बाहर से नहीं लेनी। इसी एक बॉक्स के अंदर तमाम तर चीजें आपको मिलेगी। इसके प्रेशर के साथ इस बाइक को दोबारा वॉश करके चेक करवाता हूं। सर चेक कीजिए, माशाल्लाह आउटस्टैंडिंग प्रेशर है, क्वालिटी भी लाजवाब है। दो अदर बैटरीज हैं और एक अदर बॉक्स के अंदर पैक ये तमाम तर फीचर्स के साथ आप इस प्रोडक्ट को पूरे पाकिस्तान में हमसे मंगवा सकते हैं कैश ऑन डिलीवरी।